अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा बाइक में कुल कितने नट लगते हैं और क्या क्या करना चाहिए। हमने पूरी एक बाइक खोली जिसमें आपको दिखाना चाहेंगे कि क्या क्या लगता है उसमें और कौन सी चीज़ लगती है। चलो आप स्क्रीन पे चलते हैं दोस्तों। और सबसे पहले सब्सक्राइब करें चैनल को, लाइक करें, वीडियो को शेयर करें। ओके। तो वो बाइक दिखाना चाहता हूँ, बिल्कुल ही एक स्प्रे पे जो सफ़ा है कबाड़ में देने के लायक है, पर उसको आज मैं रिपेयर करूँगा। जो फुल रिपेयर होने के बाद आपको दिखाएंगे मोबाइल की स्क्रीन पर। चलो आप चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर। जो बाइक है वो सामने खड़ी है हमारे पास, और उसमें क्या क्या चीज़ें लगेगी नहीं है क्या पुरानी, और स्प्रे कलर वगैरह करेंगे। ये वो बाइक है जो बनने वाली है, जो एक सब एक फ्रेंड जो फिर हो चुकी है, पूरी की पूरी खोलने लग गए हैं लड़के। देख सकते हो आप, इसके इंजन का हेड भी खुला है, देख